मटेरियल खरीदा जाता तेरे के सामने था ना। मंदिर में खड़ा हूं मैं ये बोलूंगा उनको मैंने पेमेंट पता नहीं किया था मैं तो हर बात को आपने पूछना पड़ता है। हर बात में क्या है, अरे ये रेत मंगानी है ना बराबर, ये कैसे नहीं मंगानी, फिर भी ये पूछता है कि क्या करनी है रेत। अब रेत खाने की चीज है, सीमेंट खाने की चीज है, तो फिर क्या करूं मैं यार। सही बात। हम हमारे कारीगर काम नीचे बताता रहते हैं ये वहाँ ऐसा है ऐसा है। मेरे हाथ में जो ऐसा मैं करता हूँ ये भी क्या तक नहीं आया। अरे विजय, बात करूंगा